लैपटॉप की रैम अपग्रेड करने के लिए उसको बैक साइड से इसके सारे नट खोल लेंगे और इसके बाद इसके अंदर से इसका बैक कवर रिमूव करने के बाद यहाँ आपको स्लॉट्स दिखेंगे रैम के। अगर आपके पास यहाँ पे कोई खाली स्लॉट है तो आप यहाँ पे नई रैम ऐड करके आप इसको अपग्रेड कर सकते हैं। मेरे पास 4 GB रैम पहले लगी हुई थी तो मैंने दराज से 4 GB रैम ऑर्डर की, जो कि मुझे इंतहाई सस्ते में पड़ गई आफ्टर डिस्काउंट, जो कि तकरीबन मार्केट से आधे रेट पर पड़ी मुझे। मेरे पास बाय चांस सेम रैम जैसे मेरे पास पहले जिस कंपनी की लगी हुई थी उसी कंपनी की नई रैम मुझे मिल गई है और ये बिल्कुल सेम हो गई है, तो ये बहुत ही अच्छा हो गया। तो अब मैं आपको दिखाता हूँ इसकी रैम अपग्रेड हो चुकी है, जो कि अब 8 GB है। ये आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। पहले ये 4 GB थी तो अब इसको मैंने 8 GB कर लिया है। मार्केट में मुझे ये रैम 1500 रुपये की मिल रही थी और दराज से मुझे आफ्टर डिस्काउंट और फ्री डिलीवरी के साथ 874 रुपये में पड़ी है। तो होप यू लाइक द वीडियो।